अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा चैनल अपना कराची 104। अगर अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। मैं इस वक्त मौजूद हूँ अपने कलंदरिया रोड पे। तो सामने आप देख सकते हैं कब्रिस्तान भी है। ये कलंदरिया का बड़ा कब्रिस्तान है। सामने कलंदरिया चौक है और यहाँ फ्लाई ओवर भी बनाया गया है जो नाज़माबाद की तरफ जाता है। पहले यहाँ नहीं बना हुआ था लेकिन अब बना है। तो यहाँ ये सामने मार्केट भी आपको नज़र आ रही है। आप यहाँ मार्केट भी देख सकते हैं और ये सामने बिल्कुल सामने ही चुरंगी के सामने ही फ्लाईओवर और यहाँ मज़ार भी है। पार्क भी है यहाँ, बहुत ज़बरदस्त अच्छी पार्क है। फैमिली के साथ आके अपनी फैमिली को जो है ना पार्क दिखा भी सकते हैं। हक बहू दरबार चिश्तिया भी मौजूद है, दरबार मौजूद है हक बहू चिश्तिया की। तो आप दरबार भी आके देख सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको बिल्कुल दिखाता हूँ, ये सामने दरबार